तो हेलो दोस्तों, आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं लैक्टोग्रो और इसका रिव्यू भी करेंगे कि ये अच्छा है कि नहीं। तो चलिए देखते हैं इसके अंदर क्या है। तो ये इसके अंदर है, ये लैक्टोग्रो का है। 400 ग्राम है, देखिए यहाँ पर 400 ग्राम है ये, और इसका प्राइस है 400 रुपया। तो इसे साइड में रखते हैं और देखते हैं और इसके अंदर क्या है। तो ये इसके अंदर है, ये बच्चों का खेलने वाला है डॉट किट। ये फोटो फ्रेम में ऐसा सजाने वाला है, देख लीजिए अच्छे से। अगर आपको ये खरीदना है तो कमेंट करें, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।